हेलो गाइस, मैंने आज ऑनलाइन मंगवाया है ये कीबोर्ड। इसकी 1 साल की मुझे वारंटी मिली है और क्वालिटी वाइज तो वेट वाइज तो ज़्यादा लग रहा है। तो इसकी अनबॉक्सिंग फटाफट करते हैं। इसका बैक साइड आपको यहाँ पर मेंशन है, इलेक्ट्रिक प्ले और फुल साइज हैप्पी स्विचेस वो बटन के साथ है। इसका मैं सील यहाँ से फाड़ देता हूँ। ये इसका सील है और आप देख सकते हैं कीबोर्ड थोड़ी आवाज़ यहाँ पर वाइड है। आवाज़ पर्सनल ठीक है, ज़्यादा नहीं है, कोई बात नहीं। और फिंगर कंफर्टेबल लग रहा है इसमें। की में इधर वॉल्यूम बटन है प्लस माइनस का, ये एरो की है और जो होता है कीबोर्ड में वो सब सेम ही है। कोई नहीं, वॉइस क्वालिटी थोड़ी मुझे बेस्ट लग रही है प्राइस के ऊपर। तो प्राइस इसका मैं आपको रिव्यू कंप्यूटर के साथ भी दिखाऊंगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।